अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी जो रेसिपी है वो है चिकन तंदूरी मसाला विद पराठा और इसको बनाने वाली हैं सरोश ज़ीशान। बहुत मज़े के खाने बनाते हैं, सीरियसली। खाए नहीं है मैंने बस इनके ट्राई किए हैं। कुछ टाइम पहले मैंने इनकी एक रेसिपी ट्राई की थी, ग्रीन चिकन बिरयानी। वाह, सुपर्ब, बहुत मज़े की बनी थी। ये रही इनकी रेसिपी, नज़र आ रही है पर आप खोल लें। शुरू करते हैं। अपनी फाइनल लुक मैं एंड पे दिखाऊंगी, फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। अच्छा, इनकी मैंने रेसिपी फॉलो की है, लेकिन मैंने क्वांटिटी हाफ़ रखी है। लाइक उन्होंने 1400 ग्राम लिया, तो मैं 700 ग्राम चिकन से बना रही हूँ, क्योंकि मुझे लग रहा है तीखा होगा तो फिर वो टेस्ट के हिसाब से होता है। अब इसको मैरिनेट करते हैं, रख देते हैं। अभी तो रात हो रही है, तो कल दोपहर में बनाएंगे। इसको मैरिनेट करके इसको एयर टाइट बॉक्स में डाल के तो मैं रख देती हूँ। बहुत ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है COOKPAD, ज्वाइन कीजिए आप लोग भी, रेसिपीज़ अपनी शेयर करें। अच्छा, लेमन मैंने जो है 1 टेबलस्पून यूज़ किया। उन्होंने 1400 ग्राम में जो है 1 टेबलस्पून यूज़ किया है, लेकिन मुझे थोड़ा खट्टा पसंद है तो मैं लेमन की क्वांटिटी उतनी ही यूज़ की है जितनी उन्होंने की थी, बाकी हाफ़ की है। ये मैरिनेट हो चुका है, अब इसको जो है रख देते हैं। अब इंशाल्लाह कल बनाएंगे। हम आ चुके हैं वापस, और अब हम प्याज चॉप कर लेते हैं पहले, फिर आगे बढ़ते हैं। आपको कोई रेसिपी ऐसी नहीं होगी जो COOKPAD पे ना मिले, और फिर ऊपर से इनके कॉन्टेस्ट कभी रुकते ही नहीं। लोग कहते हैं यार प्लीज़ हमें टाइम दो, एक ख़त्म होता है दूसरा शुरू हो जाता। कुकिंग स्टार्ट करते हैं। इंस्ट्रक्शंस में रहने देती हूँ, क्योंकि रेसिपी मैंने आपको पहले ही उनकी दिखा दी है। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन में जो है उनकी रेसिपी का लिंक दे दूँगी, वहाँ पे जाके आप तसल्ली से जो है रेसिपी पढ़ लो। अपनी आईडी का भी दे दूँगी, आई थिंक दे देना चाहिए, मुझे भी फॉलो कर देना। COOKPAD जो है उनके लिए बहुत ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है, जिनको जो है ना क्रेज़ होता है कि भाई कॉम्पिटिशन्स हों और कुछ शेयर करने का, कुछ सीखने का, कुछ सिखाने का। घर बैठे आप जो है ये सब कर सकते हैं COOKPAD के साथ। COOKPAD जो है बेसिकली तो एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है, रेसिपी शेयरिंग प्लेटफॉर्म है। आप जो है अपनी रेसिपीज़ शेयर करते हैं, रोज़मर्रा जो भी आप बनाते हैं। इवन अगर आप चाय भी बनाते हैं तो आप वो भी शेयर कर सकते हैं। और वैसे ये कंपटीशन करवाता है, हर माह 2 कंपटीशन करवाता है, जो कि 15 डेज़ चलता है एक कंपटीशन, फिर दूसरा स्टार्ट हो जाता है। और अभी ना बड़ा ज़बरदस्त कॉन्टेस्ट जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया है न्यू मेंबर्स के लिए, और ये हर वीक करते हैं। मतलब महीने में 4 अनाउंसमेंट होती हैं, 4 विनर अनाउंस होते हैं। लाइक आपने रेसिपी शेयर की, अपनी COOKPAD ज्वाइन किया, रेसिपी शेयर किया, और फर्स्ट रेसिपी आपकी बहुत ज़बरदस्त किस्म की गई है, तो वो आपकी रेसिपी जो है वो कॉन्टेस्ट में जाती है, फर्स्ट रेसिपी। और फिर विनर अनाउंसमेंट होती है, एवरी वीक अनाउंसमेंट होती है इसकी। तो मैं यही कहूँगी कि आप ज़रूर जो है वो COOKPAD ज्वाइन करें। COOKPAD एप्लीकेशन का लिंक, COOKPAD फेसबुक अकाउंट और फेसबुक पेज भी है, तो मैं इन तीनों के
लिंक जो है वो आपको दे दूँगी, ऊपर आई बटन में दे दूँगी, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। ज्वाइन करें कुकपैड कम्युनिटी, अपनी रेसिपीज़ शेयर करें, कुछ सीखें, कुछ सिखाएं। कलर आना शुरू हो गया, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है इसको। इसमें जो है मैरिनेट चिकन जो है वो डाल देते हैं। इसका मैं तकरीबन 2 घंटे हो चुके हैं, मैंने फ्रीज़र से निकाल दिया था, तो नॉर्मल हालत में जो है वो आ गया वापस। इंग्रेडिएंट्स में तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, और अपनी सहूलत के लिए भी थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दिया। अब इसको जो है कवर कर देते हैं और इसको पकने देते हैं। इसको इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जब तक ये होता है तो हम पराठे बना लेते हैं अपने लिए। पराठे आप जैसे मर्ज़ी बनाएं, सबका अपना अपना स्टाइल होता है। सरोश ज़ीशान की रेसिपी है। प्लीज़ आप भी बताइएगा कि आपकी रेसिपी की मैंने कितनी टांग तोड़ी है। और आप सब भी मुझे बताइएगा रेसिपी आपको कैसी लगी, कितनी सिमिलरिटी है, कॉपी कर पाई या नहीं कर पाई, या क्या इंसाफ किया उनकी रेसिपी के साथ या नहीं किया। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा।
पराठे के पेड़े जो हैं बन के तैयार हो चुके हैं। पेड़े बन के तैयार हो चुके हैं। अब इनको बेल लेते हैं। मैं तो ऐसे करती हूँ कि पहले सारे बेल लेती हूँ, कभी उधर नहीं होना पड़ता। चारों पराठे जो है वो बेल के रख दिए मैंने। अब चलते हैं चूल्हे की तरफ। तवा गरम करते हैं, लेकिन उससे पहले कोयला रख देते हैं, जल जाए अच्छे से, फिर चिकन को दम देंगे। अगर कुकपैड के बारे में कोई आपको बात समझ में ना आए तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लीजिए। बाकी मैंने कुछ वीडियोस बनाए हुए हैं, वो भी मैं आपको उनका लिंक जो है दे दूँगी, देख लीजिएगा।
पराठे हमारे जो है तैयार हो चुके हैं। अब पराठे हो चुके हैं तो अब हम वापस जो है चिकन की तरफ चलते हैं। वो भी हो चुका होगा, पानी खुश्क हो चुका है चिकन का। लगना क्या हो, नहीं लगा शायद। अब इसको दे देते हैं दम 2 मिनट का। कोयले का दम देंगे। सोचा साइड चेंज कर दो, एक साइड से कलर है एक से नहीं है, तो जब तक दम आएगा कलर भी आ जाएगा। अब रख देते हैं पेपर। कुछ भी रख लें, ब्रेड स्लाइस रख लें, अनियन रख लें, जो दिल करता है रख लें, बस डायरेक्ट ना रखते हैं, ख़राब हो जाएगा। इस पर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल डालते हैं और चलें जी 2 मिनट के बाद ये रही जी फाइनल लुक। रेसिपी है जी, नज़र नहीं आ रहा। अब ठीक है, कुकपैड की ज्वाइन कीजिए। आप भी बताइए कैसी बनी, कैसी लग रही है। सरोश ज़ीशान में आप भी बताइए इंसाफ हुआ या नहीं हुआ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद